ये एक ऐसा हादसा था जिसने उत्तराखंड की चमोली डिस्ट्रिक्ट में पूरी तबाही मचा दी थी। 7 फरवरी 2021 ये दिन सिर्फ उत्तराखंड के लिए ही नहीं, पूरे देश के लिए एक दर्दनाक याद बनकर रह गया है। ऋषि गंगा, डोली गंगा, अलग गंगा नदियों में बहुत भयानक फ्लड्स आए जिन्होंने कुल 200 से ज्यादा लोगों की जान ले ली। एक्सपर्ट्स का मानना था कि ये फ्लड का रीजन नंदा देवी ग्लेशियर का टूटना है, लेकिन सबसे शॉकिंग बात तो ये है कि फेब का महीना जब कड़ाके की ठंड पड़ रही हो तब ये ग्लेशियर्स कैसे टूट सकते हैं। चमोली डिस्ट्रिक्ट के लोगों के हिसाब से ये हादसे के पीछे का राज कोई ग्लेशियर्स का टूटना नहीं, बल्कि असली राज तो 1965 से दबा हुआ है नंदा देवी की बर्फीली पहाड़ियों के बीच में।